दक्षिण भारत महासागर दुई साइक्लोन समुद्र भितर यार अवस्थिति रही भीषण रूप यह धारण करुच्ची दुईटीर ना हूँ फ्रेडी और डिंगानी किंतु यह समुद्र भितर निजर स्थिति को अधिक भीषण करुच्ची सेपटे न्यूजीलैंड को किंतु बढ़ुची बात्या गैब्रियल भय आगकू सामुद्रिक झड़ बढ़िबार लगी स्थलभाग मुहां हेबा सह प्रकोप देखाइबा आरंभ करछि गैब्रियल न्यूजीलैंड उत्तर द्वीप आड़क बढ़ुची बात्या गैब्रियल ऑकलैंड और आखपाख अंचल में यह सामुद्रिक बात्या गैब्रियल हिट करि पारे बोली कहा जाउछि यार प्रभाव रे तेणु प्रबल वर्षा पवन आरंभ हो जाइछि 58,000 घर अंधार रे रहिछंती बहु घरद्वार भांगी पड़ता बेले विद्युत खुंट इत्यादि उपुड़ी पड़िला विद्युत सरबराह ब्याहत होइछि ऑकलैंड आखपाख अंचल में प्रबल बेगरे पवन बहिबा सहित वर्षा आरंभ हो जाइछि समुद्र में बड़ बड़ जुआर उठुछि समुद्र पानी कूल लंघी जनबसति भितर को पशिलाणी बात्या को दृष्टि रखी 100 रु अधिक विमान सेवा को बातिल करा जाइछि नॉर्थलैंड ऑकलैंड और कोरामंडल को प्रबल रु अति प्रबल वर्षा पवन नहीं सतर्क सूचना भी जारी करागलाणी बात्या गैब्रियल तस्मान सागर नॉर्फक द्वीप अतिक्रम करने पर उत्तर न्यूजीलैंड रे रही तेणु ट्रिपल साइक्लोन उपरे नजर रही जो तीनिटी साइक्लोन गैब्रियल न्यूजीलैंड रे प्रलय रचिबापई जाउछि एपटे फ्रेडी और डिंगानी स्थलभाग उपरे जदिओ कौनसी प्रभाव पकेइब नाही बोली आक्युवेदर पाणीपाग विज्ञानी और विभिन्न पाणीपाग विज्ञानी आकलन करुछंती तेणु किंतु तीनिटी जो साइक्लोन सृष्टि होइछि आमे जदि ऑस्ट्रेलिया एपाख सेपाख देखिबा गोटे बाम पाखरे ऑस्ट्रेलिया रोची माने दक्षिण भारत महासागर रे सेठी दुई दुईटी बात्या एवं सेपटे ऑस्ट्रेलिया दक्षिण माने डाहाण पार्श्व रे जो भली भाव रे जो गैब्रियल रो प्रभाव आमे देखुचे टिके ऊपर को अर्थात किभली भाव रे उत्तर भाग को विशेष करी न्यूजीलैंड रो यह प्रभावित करिबार माने संभावना रही से संपर्कित आकलन निश्चय करा जाउछि तेणु ट्रिपल साइक्लोन उपरे समस्तंकर नजर रही अधिक आलोचना करबा ए संपर्क रे भुवनेश्वर आईआईटी पाणीपाग विज्ञानी प्रोफेसर संदीप पट्टनायक आम सहित जोड़ी प्रोफेसर पट्टनायक स्वागत करबा आलोचना को जो भली भाव रे जो तीनिटी साइक्लोन कथा कहा जाउछि तीनिटी साइक्लोन माने सबुगुड़िक भयंकर भीषण रूप धारण करुछंती किंतु गैब्रियल स्थलभाग मुहां होउछि अर्थात न्यूजीलैंड रे प्रलय रचिब ए प्रकार चित्र माने प्रारंभिक भाव रे देखिबा को मिलुछि नमस्कार बर्तमान आमर जो दक्षिण भारत महासागर और दक्षिण प्रशांत महासागर बहुत एक्टिव कंडीशन अच्छी जार प्रभाव रे आपण देखुछंती दीटी वर्तमान साइक्लोन डिंगानी और फ्रेडरी ए दी जण दक्षिण भारत महासागर अच्छी किंतु जदियो से माने इंटेंसिफाई होउछंती किंतु कोनोसी लैंड पोर्शन रे तांकर इंपैक्ट नाही किंतु जो आपण कहले दक्षिण प्रशांत महासागर जो गैब्रियल साइक्लोन वर्तमान से आ साइक्लोन रूप रे नाही से गोटे एक्स्ट्रा ट्रॉपिकल साइक्लोन हमें कहबा सही कंडीशन अछि किंतु वर्तमान नेक्स्ट 24 घंटा हमर टाइम सोमवार आफ्टरनून रु तांकर टाइम मंगलवार सकाळू इंपैक्ट ऑलरेडी स्टार्ट हे गलानी तणो मंगलवार फुल डेटा स्ट्रांग इंपैक्ट रहिबो दक्षिण न्यूजीलैंड रे विंड रे अराउंड 120 रु नहीं कि 140 किलोमीटर पर्यंत विंड वेव हाइट अपन जदि कंसीडर करिवे मे बी 5 मीटर रु नहीं कि 8 मीटर पर्यंत वेव हाइट वर्षा आपणकर 200 रु नहीं कि 400 मिलीमीटर पर्यंत वर्षा तेणु टिके स्ट्रांग कंडीशन रहिबो आउ इम्प्रूवमेंट हो मत लागुची गुरुवार हे जिवो किंतु नेक्स्ट जो सोमवार और मंगलवार जो 2 दिन रहउची ए 2 दिन रे इंटेंस कंडीशन रहिबो पर्टिकुलरली नॉर्थ न्यूजीलैंड ऑकलैंड हैमिल्टन से जो नॉर्थ न्यूजीलैंड रो द्वीपपुंज माने अछंती से माने स्ट्रांग इंपैक्ट पाइबे विंड रहो स्टॉर्म सर्ज रहो कि वर्षा रहो किंतु स्टॉर्म ता लकीली डायरेक्टली न्यूजीलैंड को जाउनी किंतु न्यूजीलैंड रे घोसी हे कि जीव नॉर्थ न्यूजीलैंड रे तेनो स्ट्रांग इंपैक्ट रहिबो फ्लड करेबो किंतु जमती आपण सूचना दौथिले आलोचना करुथिले जे दक्षिण प्रशांत महासागर एवं एपटे दक्षिण भारत महासागर अशांत हबार कारण कौन वर्तमान समय ने वर्तमान तो तंकर एक्टिव सीजन रहे हमर जते बेले सीजन लल हुए हमर आईटीसीजी अमित को इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंट जोन से दक्षिण हेमिस्फीयर को पड़ाए दक्षिण गोलार्ध को पड़ाए जहाँ फल कि एक्टिविटीज
सब कराए एटा नेचुरल जिनस ता सहित भी लानिना कंडीशन वर्तमान कंटिन्यू करिछि ठीक ओवर एक्टिव कंडीशन ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड रीजन रहुछि आ से रहिबो मध्य किंतु वर्तमान जो सिनारियो रे जो सीरीज ऑफ सिस्टम डेवलप होछि ये भी गोटे प्रकार इंडिकेशन जे हमर वर्तमान जो फ्रीक्वेंसी और इंटेंसिटी ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन बा सागर मानकरे बेसी फॉर्मेशन होछि जलवायु परिवर्तन ये भी गोटे प्रकार इंडिकेशन थाई पारे किंतु उत्तर प्रशांत महासागर आपाततः शांत रहिछि कि हाँ उत्तर प्रशांत महासागर वर्तमान एक्टिव स्टेज रे नाही कारण वर्तमान सिचुएशन हमर जो आईटीसी जो मूवमेंट दक्षिण गोलार्ध को होईछि पुणी उत्तर प्रशांत महासागर आसु आसु मत लागुछि मे मास होईजिवो मे मास परे पुणी एक्टिविटीज उत्तर प्रशांत महासागर आउ हमर भारत महासागर मध्य रहिबार संभावना रहउछि जोटा क्लाइमेटोलॉजिकली रहे आ भारतीय भूखंड परिप्रेक्षी जो देखा ताले वेस्टर्न डिस्टर्बांस तार प्रभाव टिके रहुछि जोथि पई कहा जाई पारे कि जे आगामी दिने 2 दिन भितर शीतर परिमाण टिके बढ़िबा जो आकलन करा जाउछि नहीं वर्तमान हमर शीतर परिमाण रातिर तापमात्रा टिके कम रहिबो किंतु दिन तापमात्रा अहेतुक भाव में बढ़िबो पर्टिकुलरली हमर जदी उत्तर पश्चिम राज्य मानक देखिबे 17 तारिख पर से मत लागु हीट कंडीशन एक्सट्रीम हीट कंडीशन प्रिवेल हबो जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस कहले से किछिटा वर्षा करेबो किंतु जे जम्मू काश्मीर में भी 16-17 आड़े वर्षा करि पारे किंतु मेजरली आपणकर उत्तर राज्य माने राजस्थान पंजाब सब इंटेंस हीट कंडीशन रहिबे 16 तारिख ऑनवर्ड्स ओडिशा परिप्रेक्षी देखिले रातिर तापमात्रा टे कम रहिबो किंतु 17 तारिख चली गला परे राति तापमात्रा हो कि दिन तापमात्रा हो दीटा जाक वार्म कंडीशन रहिबो बहुत बहुत धन्यवाद प्रोफेसर संदीप पट्टनायक आलोचन रे आम सहित रही तेणु ट्रिपल साइक्लोन उपर निश्चय नजर रही जो भाव में तीन साइक्लोन गोटे माने दक्षिण जोड़े दक्षिण भारत महासागर सृष्टि होती जहाँकि स्थलभाग उपर कौन प्रभाव पकेब ना बोली आकलन करपटे जो साइक्लोन टी गैब्रिएल कथा कहुच्छी जहाँकि न्यूजीलैंड उत्तर भाग में घसी हो जो माने प्रक्रिया आरंभ होती सेठी प्रलयंकर स्थिति उत्पन्न होती वर्षा पवन मात्रा बढ़ी बढ़ी चलती 140 किलोमीटर वेगर पवन बहिब बोली आकलन करा जायछि।